अस्सलाम वालेकुम और वेलकम है आप सबका मेरी वीडियो से फिर से देखने के लिए। वेलकम टू माय चैनल न्यू टेक्निक्स। अब तो आपको पता चल ही क्योंकि हमारे चैनल से और आपको हमारी वीडियो से आप मुतारिफ हो चुके होंगे। दोस्तों जैसे आपको पता है मेरा नाम है मरियम और मैं आप लोगों की लाई हूँ फिर एक न्यू अनबॉक्सिंग की वीडियो। दोस्तों आप देख रहे होंगे ये रोज बड़े दराज के पैकेट होते हैं, आपको पता है इस बार दराज से बहुत माय फेवरेट ऐप है दराज। अगर से बहुत शॉपिंग करती हूँ, चाहे घर की चीज़ें हो, चाहे टेक के रिलेटेड हो, चाहे जिसके रिलेटेड भी हो। पर दोस्तों जो आज थोड़ी सी चीज़ें वो टेक के रिलेटेड नहीं है, कहते हैं आप अपने आउटफिट के रिलेटेड है, हमारे अपने पहनने होने के रिलेटेड। तो दोस्तों आप देख लें, आप चीज़ काफ़ी अच्छी है, सबके लिए है, जरूरी नहीं है लड़कियों के लड़कों के लिए भी है। दोस्तों सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों साथ शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट्स दें कि आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है। और दोस्तों दूसरी बात, दोस्तों ये जो चीज़ भी है मैं आपको अपनी चीज़ें इसी के सामने कहती हूँ। कभी कोई चीज़ आपको चाहिए होती है, जरूरी तो नहीं है कि अब एक ही मतलब खुद हुई चीज़ चाहिए होगी, आपको भी चाहिए होगी। जब आप ये नेट पर लिखे तो आपको कम से कम मिल तो जाए, आपको इतना पता हो कि हाँ जी हमारे रिव्यूज़ शेयर हो चुके हैं, तो उससे रिलेटेड अभी अपनी जब आपको कोई चीज़ जैसी चाहिए होगी तो फिर आपको हमारे रिव्यूज़ का पता होगा तो आप वहाँ से इजीली ले सकेंगे। और तो कितना फिरना पड़ेगा और काफ़ी चीप है, काफ़ी चीप है। तो दोस्तों चले ये हमारी है अनबॉक्सिंग नाइफ। ये अनबॉक्सिंग नाइफ है हमारी, ये देखिए आराम से आराम से आराम से ये देखिए। अब वो बताइए क्या है, एडिडास के जूते। एडिडास के जूते जो मुझे बहुत ही पसंद है, तो दोस्तों मैंने कहा कि मैं भी मंगवा ही लूँ। तो ये मुझे मिले हैं, ये मुझे मिल गया है 1800 में, मुझे मिल गया है 1800 रुपीज़ में। दोस्तों अगर अभी बाहर शॉप से लेना जाएंगे तो आपको मिल सकते हैं ये 7000 में। तो जैप्टिकाल होते हैं, काफ़ी अच्छे हैं, मैंने यूज़ नहीं किए। वीडियो को मैं हाफ से बस कुछ स्टार्टिंग करने की वीडियो देखने में बड़े अच्छे लगते हैं मेरे दोस्तों, कभी कभी रहते हैं। अब दोस्तों मैं वीडियो को हाफ से यहाँ पे बना के पॉज करके फिर अब इसका लूँगी और ये साइड में रखना चलेगा। तो फिर मैं आपको साइज भी हाँ चेक करेंगे, उसके बाद ही पता चलेगा कि साइज ठीक है अभी एडिडास लोगो, एडिडास ये एडिडास, ये देख लीजिए साइज काफी ये देखिए एडिडास ये तो काफी अच्छे लग रहे हैं। होप सो क्या पहने तब भी कोई अच्छे हो। चेक करते हैं साइड से कोई सिलाई वगैरह इसकी में जो स्टिचिंग हुई होती है ना, कि देखिए खराब ना हो, फ्रेश पीस है, वाइट कलर में बड़े अच्छे लगते हैं। इसके बाद मैंने ब्लैक में मंगवाए तो उसकी भी मैं ज़रूर आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगी। ये ब्लैक में मैंने मंगाई, ये है 39 साइज़। ये देखिए जब आप दराज पे लेते हैं ना उसका ये नहीं होता, उनका यूके के मुताबिक उनके साइजेस होते हैं। देखिए ये लेसेस वाले हैं, पहले अभी देख रहे हैं ये लेसेस वाले हैं। तो जब आप यूके के लिहाज से उनके होते हैं तो यूके के लिहाज से उनमें ये नहीं होता कि भाई अब आपका 5 नंबर है तो आप अपने मुताबिक जैसे मीटर वगैरह में आपकी लेंथ होती है, देख लें कि कितना आपको चाहिए और क्या नंबर है आपके पाओगे। तो वहाँ पे पाकिस्तानी नंबर भी होता है, फिर आगे EU में होता है। तो उसके मुताबिक मेरा EU के मुताबिक था 39। अब आप अपना चेक कर लें, अगर आपने मंगवाना है तो मंगवा लें। मैं आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी और आप वहाँ से फिर से बाय कर सकते हैं ईजीली। तो दोस्तों चले मैं चेक करती हूँ, फिर हाफ वीडियो इसके बाद हम बनाएंगे। चले दोस्तों, तो दोस्तों मैं चेक कर चुकी हूँ, काफ़ी अच्छे हैं, मेरा साइज बिल्कुल ठीक है जो मैंने मंगाया था। अब दोस्तों एक मिनट आपको चेक करवा लेते हैं अंदर वाली इसकी, देखिए फुल क्लोज करके आप दिखाएं इस शूज़ को। क्लोज करेंगे इसका, ये नीचे से इसका सोल आप देख लें, अंदर का तो नज़र नहीं करवा सकते आपको। ये काफ़ी अच्छे हैं, बिल्कुल न्यू है। और अगर आपको
एडिडास का लेने का सोच रहे हैं तो आप ये ले सकते हो। तो मुझे तो बहुत अच्छे लगे, मैं यूज़ करने वाली हूँ। मैंने 2 मंगाए थे, फिर मैंने कहा एक मंगा के चेक कर लेते हैं, साइज़ वगैरह हो जाएगा कन्फर्म, तो फिर बाद में मंगाते रहेंगे। तो दोस्तों मुझे ऐसे मिल रहे हैं, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं दोस्तों। मुझे बहुत एडिडास के जूते पसंद थे, मैंने बड़े चेक किए, कहीं पे ईजीली मिलते नहीं है, या मैंने तो इंटरनेट से ही मंगा लिए। तो दोस्तों अगर आप मंगाने का सोच रहे हैं तो आप प्लीज़ मंगा सकते हैं। मैं आपको इनका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगी। दोस्तों ये किसी एक के लिए नहीं है, एक के लिए, क्योंकि ये लड़कों के, ये लड़कियों के, ये दोनों के लिए होता है। इसका होता है मेंस एंड वुमेन्स वेयर, ये दोनों के लिए होते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दें, शेयर कर दें, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। जब सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन होगा उस पर प्लीज़ क्लिक भी कीजिएगा। कमेंट में बताएं मुझे वीडियो कैसी लगी आपको। और दोस्तों साथ साथ दोस्तों अगर आपको लगता है टेक के चैनल में ऐसी वीडियो आ गई या रिलेटेड थी तो दोस्तों उसके लिए मैं बहुत माजरत खाऊँ, सॉरी आपको, कि अगर टेक के चैनल में आ गई तो मुझे लगा कि आप, मैं जो है ना ये नहीं देखूँगी कि दराज से मैंने एक बाउल मंगाया है, ये जो भी मंगाया, मैं जो भी चीज़ मैं मंगाऊँगी दराज से, मैं पर्सनली कि टेक से कोई रिलेटेड चीज़ बाय करूँगी तो ज़रूर मैं आपके सामने अनबॉक्सिंग करूँगी, चाहे वो 10 रुपये की क्यों ना हो। क्योंकि जब किसी ने कोई चीज़ लेनी होती है तो अपने पैसे ज़ाया करते हैं। अब देखिए अगर मुझे कोई नफ़ा नुकसान होता है, तो फिर आप लोगों को अगली बार वो ना हो, तभी मैं ये वीडियो बनाई है, अपने लिए नहीं बनाई कि शोखियाँ मारेंगे। अब ये देखिए दोस्तों,